आने वाली वीडियोस को फ्री में देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही इस बेल आइकन को भी दबा दें। जैसा कि थंबनेल देख के आप समझ गए होंगे कि ये जो वीडियो है ये हमिंग के ऊपर है। बेसिकली जो हमिंग का प्रॉब्लम होता है वो किसी भी एम्पलीफायर, सबवूफर, होम थिएटर या फिर आपके किसी भी ऑडियो सिस्टम में हो सकता है। तो इस प्रॉब्लम में होता क्या है कि वूफर से ऑडियो तो निकलता है पर एक एक्स्ट्रा ऑडियो भी निकलता है जिसे हम हमिंग का साउंड कहते हैं। तो इसके अंदर जो बोर्ड लगा हुआ है वो 4440 डुअल आईसी का बोर्ड लगा है। तो अभी मैं आपको अपने बूफर में दिखाऊंगा कि किस तरह का हमिंग का साउंड आता है। तो देख सकते हैं इसमें किस तरह हमिंग का साउंड आता है। मैं वॉल्यूम को थोड़ा कम करके बढ़ाता हूँ तो ये हमिंग का साउंड और बढ़ जाता है। इससे होता क्या है कि जो साउंड की क्वालिटी है वो बहुत ही ख़राब हो जाती है। जब भी आप ध्यान से देखेंगे तो इस पर अभी मैं आपको बूफर दिखा देता हूँ अपना कि कैसा हमिंग का साउंड आता है पास से। तो बेसिकली मैंने बूफर को मटके के अंदर लगा के रखा हुआ है। तो मटके में इतना अच्छा साउंड आता है कि मुझे कभी बॉक्स बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो मैंने अभी इस बूफर को मटके में ही रखा हुआ है। इस एम्पलीफायर को मैंने आज से 1 साल पहले बनाया था, तब से ये बढ़िया वर्क कर रहा है। इसमें पहली बार कोई प्रॉब्लम आया है। तो इसको मैं खोल के अब इस प्रॉब्लम को किस तरह से दूर करें उसके बारे में बताता हूँ। तो इसे मैं अब खोल लूँगा, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आखिर हमिंग का प्रॉब्लम होता क्यों है और इसे दूर क्यों कैसे किया जाए। इसमें मैंने एक फ़ैन लगा के रखा हुआ है। तो सबसे पहले आपको मेन कैपेसिटर चेक करना है, उसके बाद पावर सप्लाई को चेक करिए, हीट सिंक को चेक करिए और देखिए कि अर्थ का वायर आपके इस वॉल्यूम से कनेक्ट है कि नहीं कनेक्ट है। तो इसके लिए आपको एक मल्टीमीटर चाहिए। मल्टीमीटर को बजर मोड पे लगाइए और बारी बारी से आप चेक करिए। तो मेरे को पता है कि ये जो अर्थ का वायर है मेरे इससे कनेक्ट है आपके वॉल्यूम से, तो फिर भी मैं चेक करके एक बार देख लेता हूँ। अगर आपका ये अर्थ का वायर कनेक्ट नहीं होगा तब भी हमिंग का प्रॉब्लम आता है। और अगर आपका ये कैपेसिटर जो मेन फ़िल्टर कैपेसिटर लगा हुआ है ये ख़राब होगा तब भी ऐसा प्रॉब्लम आता है। उसके बाद आप हो सके तो पावर सप्लाई को भी चेक कर लीजिए। तो मेरा सब कुछ ये पूरा बोर्ड सही है। तो करना ये है कि आपको एक 3 पिन का प्लग लेना है। करने वाला है मैं ये हूँ कि जो ये 3 पिन प्लग है इसका अर्थ का वायर मैं डायरेक्ट घर की अर्थ से जोड़ दूँगा। तो ये मैंने यहाँ से कनेक्ट किया हुआ है और एक अर्थ की वायर वहाँ पर छुटी हुई है, ये वायर छूटी हुई है। तो मैं इसको डायरेक्ट घर की अर्थ से कनेक्ट कर दूंगा। इससे जो हमिंग का प्रॉब्लम है वो पूरी तरह से चला जाएगा। ये आप किसी भी बोर्ड में कर सकते हैं, चाहे 20-30 का बोर्ड हो चाहे 44-40 का बोर्ड हो। तो इस तरह की आपको एक वायर चाहिए। वायर जितनी मोटी हो उतनी अच्छा है, ज़्यादा मोटी भी नहीं लेना है। तो इसे मैं पहले हीट सिंक से कनेक्ट कर दूंगा। हीट सिंक किस तरह कनेक्ट करना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, जैसा भी जगह हो जहाँ भी हो। मैं तो इसके बीच में कनेक्ट करूँगा। तो पहले मैं इस नट को लूज़ कर लेता हूँ, उसके बाद मैं इस वायर को लगा दूंगा। बेसिकली होता क्या है कि जो एक एक्स्ट्रा करंट निकलता है बोर्ड से, वो बोर्ड करंट अगर कहीं भी उसको निकालने के लिए किसी तरह का अर्थ नहीं होगा तो वो जो करंट है वो आपके स्पीकर में होते हुए जाएगा, जिससे एक हमिंग का साउंड आता है। तो इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए मैंने कर ये रहा हूँ कि मैं डायरेक्ट घर की अर्थ से ही कनेक्ट कर रहा हूँ। इसके लिए 3 पिन प्लग यूज कर रहा हूँ। 3 पिन प्लग यूज़ करने से आपका जो सेफ्टी है वो बनी रहेगी। तो मैं इस वायर को कनेक्ट करूँगा और 3 पिन प्लग यूज़ करने से होगा ये कि जो सेफ्टी है वो बराबर बनी रहेगी, शॉक वगैरह लगने के चांसेस नहीं रहेंगे। क्योंकि मैंने इसके अंदर 2 बोर्ड लगा के रखे हैं, एक फ़ैन के लिए लगा हुआ है और एक मेरे इस 4440 को चलाने के लिए लगा हुआ है। अगर आपका सब कुछ सही है फिर भी हमिंग का साउंड आ रहा है तो आपको अपना पावर सप्लाई चेक करना है। बेसिकली इस बोर्ड को चलाने के लिए आपको 12 वॉट DC और मिनिमम 3 एम्पियर का पावर चाहिए आपको। अगर आप 2 एम्पियर या 1 एम्पियर की पावर सप्लाई इसमें जोड़ देंगे तो हमिंग का साउंड तो आएगा ही। लेकिन इसमें जो मैंने इसमें जो अडाप्टर का बोर्ड लगाया हुआ है वो 3 एम्पियर का है। तो इसका मतलब है कि इस पे अर्थ का प्रॉब्लम था, तो इसको मैंने डायरेक्ट घर की पहले मैं इसे अच्छे से बंद कर लेता हूँ, फिर मैं चेक करके बताता हूँ कि प्रॉब्लम दूर हुआ कि नहीं। बेसिकली ऐसा करने से प्रॉब्लम दूर हो जाएगा। आप इसको किसी भी बोर्ड पे ट्राई कर सकते हैं, चाहे आपका होम थिएटर हो या फिर एम्पलीफायर हो। तो होम थिएटर में होता ये है कि कंपनी फिटेड होते हैं, इसमें सफाई ज़्यादा होती है, वायर वगैरह अच्छी क्वालिटी की यूज़ होते हैं, इसलिए हमिंग का प्रॉब्लम नहीं आता है। लेकिन जो घर पे एम्पलीफायर बनाते हैं उनमें हमिंग का प्रॉब्लम आता है, क्योंकि हम घटिया क्वालिटी का वायर यूज करते हैं। तो वायर वगैरह अच्छे से यूज करिए और हो सके तो बिल्कुल साफ़ सफाई से एकदम बनाइए जिससे देखने में भी अच्छा लगे। तो मैं इसे चेक करके दिखाता हूँ।
तो इसके स्पीकर वगैरह मैं कनेक्ट कर लेता हूँ पहले, और पावर सप्लाई को भी चालू कर देता हूँ। तो देख सकते हैं इसको मैंने स्पीकर कनेक्ट कर दिए हैं। तो जहाँ तक हमिंग का प्रॉब्लम था वो बहुत ही कम हो गया है, लगभग ना के बराबर है। इसके मैं दोनों साइड की स्पीकर, इस दो इधर का भी स्पीकर कनेक्ट कर देता हूँ। अगर आपको इस तरह की वीडियोस पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और हो सके तो इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। तो मैंने इस साइड का भी स्पीकर जोड़ दिया है, और वॉल्यूम बढ़ा के भी देखता हूँ अब मैं। तो वॉल्यूम बढ़ाने पे हमिंग का प्रॉब्लम नहीं आ रहा है, यानी इसका हमिंग का प्रॉब्लम था वो दूर हो गया है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही था, मिलते हैं अगले वीडियो में।